जैसा भी ये गाड़ी है बलिनो। अभी ये गाड़ी हमारे पास आई हुई है ये गाड़ी। इसका सस्पेंशन वर्क है। सस्पेंशन में जैसा कि इसका शॉक अब्जर्वर और लो आर्म स्टीयरिंग रैक, स्टेबलर बॉल जॉइंट, बैलेंस रॉड बुश, रियर शॉक अब्जर्वर, प्लस जो है इसका ब्रेक वर्क है पूरा। जैसे फ्रंट का ब्रेक पैड है, डिस्क ग्राइंडिंग है, कैलिपर किट है, रियर का व्हील सिलेंडर लीक है, और उसका जो है कि ब्रेक का जो है कि ब्रेक का लाइनर है, ड्रम डिस्क ग्राइंडिंग है। तो हम लोग इसका पूरा कंप्लीट जो है सस्पेंशन और ब्रेक वर्क है। और ये गाड़ी 80,000 प्लस चल गई है। एक बार पहले भी हुआ था कि एवरी 40,000 या 4 ईयर्स पे आता है। तो अभी ये इसका पूरी रूटिंग है और ये शाम तक रेडी हो जाएगा। और जो है कि नेक्स्ट जो है हमारे पास ये गाड़ी है क्रेटा। अब इसमें जो है फ्रंट लेफ्ट से कोई नॉइस आ रहा था, तो इसको हम लोग ने चेक किया। इसमें जो है कि स्टेबलर एक खराब था, उसको अभी हम लोग ने जो है रेडी करेंगे। तो इसमें छोटा ही काम है, उसके बाद में चेकअप करके छोड़ना है। और उसके बाद में ये गाड़ी है, ये बीट गाड़ी है। इसका जनरल चेकअप और वॉशिंग करने के लिए आया है गाड़ी, तो इसको भी हम लोग अभी करेंगे। और उसके बाद में ये गाड़ी है जो है कि अर्टिगा। इसका कुछ रूटिंग वर्क हम लोग कर रहे हैं, जैसा इसका वी बेल्ट, और उसके बाद में वी बेल्ट है, एसी बेल्ट है, और प्लस जो है कि इसका जो है कि फैन मोटर और थर्मोस्टेट वॉल रेडिएटर ये रूटिंग है, क्योंकि ये गाड़ी चल गई है अप्रोक्स 78 समथिंग 1000 किलोमीटर ऐसा। तो ये सब रूटिंग वर्क पे है। बिफोर टाइम हम लोग कर रहे हैं, ताकि ये टूट जाए या ब्रेक डाउन होए तो उससे इंजन डैमेज हो जाता है। तो कस्टमर को बताए थे हम लोग, इसमें एक जो है कि किच-किच आवाज़ भी आ रहा था। तो हमने जो है कि कस्टमर को बताया और कस्टमर बोले ठीक है कर लो। तो आज का हमारा जो है ये सब गाड़ी हमें जो है शाम तक रेडी करके देना है, 4-5 बजे तक। इंटरेस्टिंग वर्क आएगा जिससे आपका नॉलेज बढ़े, तो वो हम जो है बताते रहेंगे। अभी ये ब्लॉग को वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, और हमारे एचएसएम ऑटो गैराज को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और इससे आपकी मदद से हमारा भी थोड़ा वर्क बढ़ेगा, और जो है कि आपका नॉलेज बढ़ेगा। यही हमारी जो है आप सबसे विनती है। नमस्ते।